ये मासूम कुत्ता प्यास के कारण नीचे पड़ा होता है। तभी एक लड़की फोटो लेती हुई आ रही होती है। फिर लड़की अपना फूल कुत्ते के आगे रख देती है और कुत्ते का फोटो लेने लगती है। फिर यहाँ से चली आती है। कुत्ता प्यास से तड़प रहा होता है। तभी एक भला आदमी यहाँ आ जाता है। फिर भला आदमी कुत्ते के पास आता है। तभी ये देखता है कि कुत्ता प्यासा होता है। फिर भला आदमी अपनी बोतल की डाट खोलकर कुत्ते को पानी पिलाने लगता है। कुत्ता पानी पीने लगता है। इस प्रकार ये भला आदमी कुत्ते की जान बचा लेता है। फिर आदमी कुत्ते को पानी पिलाकर चला जाता है। फिर कुत्ता उठकर खड़ा होता है और आदमी का शुक्रिया अदा करता है। दोस्तों, भले आदमी के इस नेक काम के लिए एक लाइक तो बनती है।